मेरा नाम है तनय और आज हम सब खेल रहे हैं माइनपुर में। हम सब माइनपुर के निवासी हैं और हम इसमें हमारे घर वगैरह बिल्ड्स बनाने वाले हैं, एक दूसरे के साथ हमारी आइडियाज और सब कुछ शेयर करके एक सर्वर में बहुत ही सुंदर बिल्ड्स करेंगे। और आज पहला दिन है तो चलिए चलते हैं। Let's go, boys. Let's go. Let's dive into the video. Hey guys, मैं हूं नमन और आज हम लोग खेलने वाले हैं माइनक्राफ्ट एक ब्रांड न्यू सीरीज में जिसका नाम है माइनपुर। तो मैं हूं अभी हमारे स्पॉन आइलैंड में, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे हैं छोटे छोटे प्यारे प्यारे पिगीज और शीप और एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो मेन आइलैंड थोड़ा हमारे यहाँ से दूर है, तो हम लोग को वहाँ जाने के लिए शायद जाना पड़ेगा 1900 और 1500 है शायद। आई थिंक उस जगह पे एकन का बेस पड़ता है। तो अगर हम लोग को वहाँ जाना है तो हम लोग को एक बोट बनानी पड़ेगी, जिसके लिए हम लोग को बनानी पड़ेगा एक क्राफ्टिंग टेबल। तो सबसे पहला वुड है ये गेम का। तो हम लोग मैंने प्लेस क्यों किया है। और ये हमारा बन चुका है क्राफ्टिंग टेबल। और ये अरे यार हम लोग को एक और तोड़ना पड़ेगा। तो धीरे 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 ये टूटते जा रहे हैं। और मैंने ये क्राफ्ट कर लिया और मैंने अब ये बोट भी क्राफ्ट कर लिए। तो हम चलते हैं माइनपुर के टाउन में। तो लेट्स गो। ये तो गाइज मैं ये एक विलेज पे पहुंचा हूँ, भागते भागते ढूंढते ढूंढते। तो चलिए इसको एक्सप्लोर करते हैं। ओह आई थिंक अंदर एक चेस्ट है, तो उसको एक्सप्लोर करेंगे। तो गाइस जैसे ये हमारा सर्वर है माइनपुर, इसमें थोड़ी मॉडर्न टाइप चीज़ें हैं, जैसे कि वन प्लेस स्लीप। और मैं बहुत हंग्री हूँ। वन प्लेस स्लीप जो बेसिक सी चीज़ है, मतलब अगर आप जब सोते हैं तो पूरे सर्वर को सोना नहीं पड़ता है, खाली आप अकेला का सोएंगे तो भी काम बनेगा। तो कूद के भी जा सकता हूँ। तो हम देखते हैं अंदर क्या मिला। थोड़ा सा 2 पीस ऑफ आयरन एप्पल खा लेता हूँ। और ये सूट पहन लिया मैंने। पहले ये सूट कम नहीं था, कुर्ता पजामा भी पहन लिया है अब मैंने। तो चेस्ट उठा लेता हूँ। मतलब वुड नहीं, थोड़ी वुड की ज़रूरत पड़ेगी मेरे को। तो हम ये विलेजर्स के घर से थोड़ा वुड चोरी कर लेते हैं। बताइएगा मत विलेजर्स को जाके गाइस। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि ये जो थोड़ी मॉडर्न चीज़ें हैं ये सर्वर में, जैसे आपका ये वन प्लेयर स्लीप और एक प्लेयर हेड्स क्या बना है, और प्लेयर हेड्स है जैसे, जिसका मतलब है कि आप कभी भी मतलब किसी प्लेयर को मारेंगे या किसी एनिमल को मारेंगे तो उसको कुछ परसेंटेज चांस रहता है कि हाँ ये कुछ ड्रॉप करेगा। तो बस यही है। और अब ज़ोंबीज़ की भी आवाज़ आ रही है। धीरे धीरे मैं जाऊँगा, तो बहुत ज़्यादा ही धीरे। तो लेता हूँ मैं। तो अब मैं मेन आइलैंड के सबके साथ रीयूनाइट करके, जैसे कि ये एकन गब्बर और तनय के साथ रीयूनाइट करके मैं मिलता हूँ आपसे वहाँ पर।
तो गाइज 1000 ब्लॉक्स ट्रैवल करने के बाद मुझे पता चला कि मैं रॉन्ग डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहा था। मुझे जाना था प्लस 1800 और माइनस 1500 या कुछ ऐसे था। 1500 माइनस 1800 उस जगह जाना था। मैं उल्टा पुल्टा आ गया और अब मेरे को वापस जाना पड़ रहा है। तो ये माइनपुर की शुरुआत में ही मेरा इतना बड़ा डर्प मोमेंट हो गया है, तो पता नहीं आगे जाके क्या ही होगा। लेकिन फिर भी वहाँ पहुँच के अब से मिलता हूँ। तो मैं ट्रैवल कर रहा था और मेरे को ये मिला है शिप में। अब देखना पड़ेगा कि लूटेड है कि नहीं। आई थिंक मेरे हिसाब से लूटेड है। यप लूटेड। ओ नो मैं फंस गया यहाँ पे। ऐसे निकले धीरे तोड़ेगा। कहाँ गई मेरी बोट? उस साइड हो गई थी। यप बोट है मेरी इधर। तो लेट्स सेल ऑन। कि आप लोग गाइस देख सकते हैं मैं पहुंच चुका हूँ यहाँ पे मेन आइलैंड पे। तो अब मेरे को एकन अपने बेस का टूर करवाने वाले हैं, लेकिन वो है कहाँ मेरे को नहीं पता। और मेरे पीछे क्रीपर पड़ा हुआ है। Where are you एकन? Don't hide। आ रहा मैं चिकन फार्म के पास हूँ, ऑटोमेटिक चिकन फार्म। तो ये है तनय का ऑटोमेटिक चिकन फार्म जो वो अपने वीडियो पे उसने डाली है। इसमें से मैंने थोड़ा चुरा भी लिया है। ओह क्या है ये क्या करता है लीवर? क्या लीवर क्या करता है? ले ओ कहाँ तू? इतनी चिकन यहाँ है, इतनी चिकन। ओह आई फाउंड यू एक। हेलो हेलो शो मी अराउंड। तो हमारा बेस कहाँ है एक? मेरा यप दिखा आ जाओ। धीरे धीरे हम एकन के पीछे पीछे आ रहे हैं। पता नहीं कुछ छूने का नहीं है ना? छू नहीं सकते कुछ। हाँ चल भी नहीं सकते। वो ज्यादा देर घूर के देख भी नहीं सकता उसको। हाँ तो अगर ऐसा नहीं किया तो मर जाओगे। गब्बर कानून चलता है पता है माइनपुर में कानून। तो ये एंट्रेंस है, ठीक है, ये बेड है, वो क्लॉक है, ये चेस्ट है, वो फर्नेस है, ये क्राफ्टिंग टेबल है, ये वॉल है, ये फ्लोर है। नहीं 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 वो नहीं। ये क्या हॉपर कैसे हवा में लगा के रखे है ऊपर? अरे हॉपर ऊपर में इसमें ग्लास मेल्ट कर रहा था, तो मैंने हॉपर से नीचे आएगा, नीचे से फिर नीचे, समझे। और इधर ये है यहाँ पे शुगर केन क्यों उगा के रखा है? ऐसे ही लुक के लिए। थोड़ा मैं मेरे रूम को क्या कहते हैं कोरियन स्टाइल में डेकोरेट कर रहा हूँ। कोरियन या जापानीज या चाइनीज। और एनविल है इधर। तो डायमंड्स कितने हुए? 56। 56। थैंक्स टू तनय, उसने फॉर्च्यून से डिग करे तो 56 ये को। एएफके फिशिंग फार्म। हाँ तो मेंडिंग की रॉड आ गई। यस। ओके तो और कभी तक कुछ खास मिला नहीं है मुझे। मैंने जैसे करा ही नहीं है ज्यादा। बुक मिली मेंडिंग की कोई? नहीं। और क्या है, इतने सारे चेस्ट लगा के रखे हैं। और ये मेरा स्टोरेज है इधर, अभी बनने वाला है, अभी स्टार्ट कर रहा हूँ मैं स्टोरेज।
इस गरीब आदमी को भी कुछ दे दो। क्या चाहिए तुमको? हमसे क्या पूछो? अरे ये गब्बर आ गया ना सीन पे अब। नहीं अरे इसके गब्बर कैसे आया निकल के? इसके सामने ट्रांजैक्शंस नहीं करना। तोड़ा मैंने ऑब्सिडियन को। तोड़ा? हाँ तो गब्बर इधर खड़े रहो, 1 मिनट इधर खड़े रहो। फिर मैं किक था तो अब उसने तब तक कर खड़े लिया, रहो ना वरना गब्बर। और आधा घंटा तो नहीं छोड़ता रे मैं। वापस नूबपंती करना तुम लोगों को। लोल। तेरे को पहले बोला था किसी के घर को बिगाड़ मत, फिर मैं इसका घर बिगाड़ दूंगा, ओए फिर बोलना मत, डायमंड ये इसने ऑब्सिडियन लगा दी मेरे। फिर मैं वापस उसका घर बिगाड़ दूंगा। और डायमंड पिक से तोड़ा है, मेरे पे डायमंड पिक नहीं है। कोई बात नहीं, मैंने अभी बिगाड़ दिया उसका घर, और तो क्या। वैसे भी शायद तोड़ने ही वाला था ये जगह। छुपा के रखता है सामान। तो छुपाओ नहीं। छुपा के तो मैं तनय के साथ हूँ अभी, वो मुझे अपने बेस का टूर देने वाला है। तो ओ नो, गिर गया मैं धीरे धीरे। तो कहाँ है तेरा बेस का ना? यहाँ पे मैंने फॉरेस्ट क्रिएट किया, थोड़ा सा फ्रूट फॉरेस्ट के उस साइड और ओक फॉरेस्ट। अभी ये बढ़ेगा और बड़ा करूँगा मैं। तो कॉर्डजोल को किससे लेते हैं? सिल्टक से आता है ना खाली? सिल्टस ओके नहीं, ऐसे भी आता है। नहीं आता तो नप और ये आयरन फार्म है। आयरन फार्म, शो मी हाउ इट वर्क्स। कंप्लीट नहीं है ये तो? कंप्लीट है। तो पूरे डोर्स नहीं है? हाँ पूरे डोर्स है। तो चारों तरफ डोर लगता है शायद। नहीं ऐसा नहीं होता, वो अलग डिजाइन था। ये मैंने नया डिजाइन है अभी 1.30। तो विलेजर्स और तो घर वर बेड वेड का है? और वो सब इधर एक केव में। तो मैं तुम्हें इसे केव में बनाऊंगा और इसके बाद मतलब एक स्ट्रक्चर बनाऊंगा। केव बेस्ड घर है तुम्हारा? नहीं वो मतलब अंदर हो गया ना जब तुम, तो तुम्हें केव नहीं लगेगा। वो मैं पूरा रिवैम्प करूंगा अंदर से। अभी के लिए केव जैसा है बट फ्यूचर में केव जैसा नहीं होगा। यहाँ से तुम नीचे से उधर जाओ तो फिर नहीं यहाँ से तुम नीचे से उधर, हाँ किला। तो फिर वहाँ पे बेड और वगैरह। और ये चेस्ट एरिया है अभी के लिए स्टोरेज टेम्पररी। यप 30 डायमंड। ये क्या? अच्छा टर्टल एग को तुमने कैसे लिया? ये देखो सिल्क टच। तो इसको प्लेस भी कर सकते हैं? हाँ ओके यहाँ पे फिश, एफ के फिश फार्म है। हाँ हाँ कुछ अभी तक हाथ लगा है तुम्हारे? और फिर हम यहाँ पे लेफ्ट साइड से अगर तुम जाओ तो फिर तुम माइनिंग एरिया पे जाओगे, और राइट साइड पे जाओ तो राइट साइड पे जाओ तो फिर वहाँ पे ये है और एक्सपी फार्म है राइट साइड पे। किस चीज का एक्सपी फार्म? ज़ॉम्बी फार्म है। हाँ इधर से नीचे जाओगे तो वहाँ पे सही है भाई पूरा। पर ज़ॉम्बीज तो कहीं दिख नहीं रहा मेरे को। ज़ॉम्बीज आने में देर लगेगी ना, वो फॉल डैमेज लेते हैं, मतलब 1 हिट पे आता है ना वो। जैसे वो पूरा साइकिल करके घूम तो के अपने आप आएंगे। ही गिर के मर। अरे हाँ वो थोड़ा 1.13 के वाटर मैकेनिक से वजह थोड़ा सा अलग हुआ है वो। तो उसके लिए क्या प्राइस क्या रखा है यूज करने के लिए? अभी तो प्राइवेट यूज है, बाद में प्राइस। अगर मेन आइलैंड पे बनाता ना ये आयरन फार्म तो कोई नहीं, जो भी ऐसा ही है। तो कहाँ ड्रॉप कहाँ होता है ये सब आयरन फार्म का? वो एक जगह पे होता है, वो बताते नहीं है, वरना तुम जैसे लुच्चे लोग होते हैं। मजबूरी के फंस गया हूँ नीचे। हाँ खड़े रहे, रुक। मत कर। गिर जाऊंगा मैं।
अब जब हम लोगों ने सबका बेस देख लिया है तो हम लोग फाइनली आ रहे हैं माइनपुर में। तो ये माइनपुर का मेन आइलैंड है जहाँ मैं अपना बेस बनाऊंगा। तो बेस की शुरुआत तो करेंगे, लेकिन उससे पहले शायद चंपू डूड भी यहाँ पे अपना कुछ क्या है ने अपना स्टार्टर होम इधर बना लिया है, तो देखना पड़ेगा। तो ये है चंपू का होम जो उसने डर्ट से बनाया, बट स्टिल जस्ट इट्स अ ब्यूटी। तो मेरा अभी फर्स्ट चीज़ रहेगा ये थोड़े रिसोर्सेज गैदर करना। तो आई थिंक मैं अभी के लिए एक बेसिक घर बना लेता हूँ, जो मैं शुरुआत के लिए अपना बेस यहीं शुरू कर रहा हूँ। तो मेरे पास अभी रिसोर्सेज की बहुत कमी है, बहुत मतलब बहुत। तो मैं थोड़ा सा एटलीस्ट 1 घंटे का माइनिंग करके वापस आता हूँ। थोड़ा सा माइनिंग किया है तो मेरे को थोड़ी बेसिक चीज़ें मिली हैं, जैसे ऑलमोस्ट 1.5 स्टैक आयरन, बहुत सारा ये रेडस्टोन, ये लैपिस और 2 स्टैक कोल। तो मैं इसमें उतना खुश नहीं हूँ क्योंकि हमें वो पैसा नहीं मिला, पैसा डायमंड्स। तो लेकिन फिर भी शुरुआत है, इतना होगा। तो अब और कुछ नहीं, बस मैंने ये डिग किया है थोड़ा सा और मैं कॉबलस्टोन से ऊपर जा रहा हूँ, जो भी एक बहुत टीडियस प्रोसेस है। तो मैं ऊपर पहुँच के अब से वापस मिलता हूँ। तो मैंने ये कॉबलस्टोन स्टेयर जो मेरे माइन पे जाता है उसको पूरा कर लिया है। तो इसके कुछ फ़ायदे ये हैं कि ये मुझे ज़्यादा कूद के जाना नहीं पड़ता है, जिससे मेरा हंगर बार उतना जल्दी कम नहीं होता है। तो ये बहुत हंगर बचाता है। फिर उसके बाद ये है कि मैंने यहाँ पे ये विलेज में एक अपना छोटा सा बेस बनाया है और मैंने अब ये बहुत ज़्यादा टेम्पोररी, मतलब मैं इसी एपिसोड में दूसरे जगह शिफ्ट हो जाऊँगा। तो मैंने ये सोचा है कि मैं मेरा बेस इस वेल के नीचे बनाऊँ, यहाँ तोड़ के एक छोटी सी जगह, उसको मेरे को खोदना पड़ेगा। तो यहाँ से थोड़ा अंदर मेरे को रूइनिक स्टाइल में बनाना है मेरा घर। तो उसके लिए आई थिंक मेरे को थोड़ा सोल सैंड लगेगा और मैग्मा ब्लॉक लगेंगे ऊपर नीचे आने के लिए। तो शायद उसमें मेरे को तनय हेल्प कर सकता है। तो अब मैं ये सारी चीज़ें अंदर डाल देता हूँ। अब मैं एक नया चेस्ट बनाना पड़ेगा मेरे को इसके लिए। ये हो गया मेरा एक डबल चेस्ट और इस डबल चेस्ट में जाएंगी मेरी प्रीशियस चीज़ें, जो ज़्यादा कुछ बड़ी चीज़ें नहीं है बट स्टिल मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है। मेरा आयरन, मेरा और आयरन, मेरा नीचे एक कॉबी और थोड़ा सा डायराइट और थोड़ा डायराइट और मेरा कोल, ये भी बहुत अच्छा है। मेरे को अभी जितना कोल मेरे पास आ जाएगा मेरे लिए आगे अच्छा रहेगा, क्योंकि मेरे को बाद में एक सुपर स्मेल्टर भी बनाना है जो मेरे को चीज़ें बहुत फास्ट कुक करने देगा या स्मेल्ट करने देगा। मेरे को उतना टेंशन नहीं है क्योंकि तन्ने ने चिकन के बेस के पास एक ऑटो चिकन कुकर बनाया है जिससे पूरे सर्वर को फूड सप्लाई हो रहा है। हाँ, तो मैं और थोड़ा सामान रख के
अपने बेस पे काम थोड़ा सा शुरू करके आपसे मिलता हूँ। कौन आया है ये? Hello, Who is this is this new Mr. visitor? Tanay from Starlord Plumbing Activities. I mean, company. Do you need help? Yeah. You called for help, Mr. Naman Gaming. Yeah. Yeah, I did. हाँ, तो आप क्या कह रहे थे? तो तनय जी, मैं ये कह रहा था कि मेरे बेस के नीचे आपके बेस में लीकेज हुआ है? यस, बहुत लीक, मेरे वेल से सब ओह। कुछ घर पे लीक हो रहा ओह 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 ओह, तो आपको ये ठीक कराना है, राइट? है। यस। यस, तो मैं एक सप्लाई नहीं लाया हूँ, उसको कहते हैं बोन मिल। को सबको मैंने बताया था फोन पे। क्या आप वो मुझे दे सकते हैं? हाँ, हम आपको दे सकते नहीं, वो हाँ हाँ, मुझे लगा तुम और निकल रहे थे और ऐसे। और ये हो गया, टाटा, ठीक है। मुझे Are you happy seriously with our, कोई फर्क नहीं दिख रहा है। Are you happy with your मेरे को फिर कोई फर्क नहीं दिख रहा है। Yep. You will in a second. ये Are you happy with our services, sir? यस। हमको पक्का 5 स्टार दीजिएगा, सर। ठीक है सर, Rate मैं as आपको 5 कुछ star. देना चाहता हूँ, आप मेरे साथ खाली ऊपर आओ। Okay. आपको ये आगे प्लम्बिंग करने में बहुत काम आएगा। Yes. सर ये- सर भूलिएगा मत 5 स्टार। 5 स्टार रेटिंग सर आपको पक्का, कैसे Yes. नहीं। तनय जी, Thank ये लीजिए स्क्रू ड्राइवर। ओह थैंक यू सर, मेरे पास पहले से 6 थे, आपने 7वां दिया सर। थैंक यू। आपकी सर्विस से सब इतना खुश हैं कि आपको सब लोग स्क्रू ड्राइवर देते रहते हैं। यस सर, वो बहुत खुश है, वन ऑफ द बेस्टेस्ट सर। हम्म, अब आप मेरे मुंह पे से मत यस सर, देखिए। यस आप निकल Yes, sir, सकते हैं यहाँ से। यस सर। मेरी गाड़ी दिख नहीं रही है सर, वैसे मैं चलते आया था, बट फिर भी मैं आपको गाड़ी सप्लाई कर सकता हूँ सर, इधर आइए सर। नहीं, मेरे को पिक पे बैठ के नहीं जाना। ठीक नहीं है, ये बोट है सर। जैसे वो प्लम- बोट नहीं, वो बहुत स्लो होती है सर। सर मैं चलते जाऊंगा सर। इट्स ओके सर। सर 5 स्टार देना बाय। भूलिएगा मत सर। हाँ, 5 5 स्टार जरूर। देना भूलिएगा और प्लीज, रेट। एंड तनय इज गॉन। और सर मेरे को भी पर्सनल रेटिंग देना सर। हाँ, जरूर रेटिंग Thank you, पक्का sir. मिलेगी। क्या अजीब बन रहा था। तो तनय ने मेरा थोड़ा लीकेज ठीक कर दिया था, तो अब मैं थोड़ा बेस पे काम कर रहा था, मेरी पिक टूट गई। मैंने अभी तक बस इतना ही काम किया, तो मैं सोच रहा था क्या इसको तोड़ेंगे, यप लीक हो जाएगा। तो अब इसको फिक्स करना है, पिक बनानी है, 2 काम। तो ये बन गई मेरी पिक, ऑलमोस्ट। पिक बन जा, पिक बन गया। मुझे बोन है कि नहीं, बिगेस्ट इशू, बोन नहीं है मेरे पास। तो आई थिंक तनय के पास होना चाहिए बोन, या फिर मेरे को थोड़ा और कुछ काम करना पड़ेगा शायद। अब बोन कहाँ से लाऊं यार, बोन होनी चाहिए मेरे पास। आई थिंक मेरे को इसके लिए थोड़े जानवर ढूंढने पड़ेंगे, तो अब ढूंढना पड़ेगा हमको बोन मील। तो मैंने ये छोटी सी जगह डिग की है, जिसके लिए मैं अभी इसमें सारा सामान अंदर ट्रांसपोर्ट करूँगा। तो मेरे को अभी मेरा चेस्ट और बेड नीचे पहुँचाना है, जिसके लिए मेरे दिमाग में ये आइडिया आया है। उसके लिए थोड़े से स्टेयर्स चाहिए और थोड़ा सा ये कॉबलस्टोन, हाँ वो मेरे पास है ही। तो मैं मेरा बेड उठा लेता हूँ
और अब मैं बेड उठा चुका हूँ। तो मैं वैसे अगर आप सोच रहे हैं कि मैंने सी ग्रास वाला हटा के ऐसे क्यों लाया, क्योंकि सी ग्रास से मतलब मैं जितनी बार भी कुछ ब्रेक कर रहा तो सी ग्रास टूट जाता था। तो मैंने सोचा सी ग्रास अभी के लिए हटा देता हूँ, बाद में जब नेदर पोर्टल यहाँ पे लगाऊंगा मैं एक, तब देखेंगे। तो अभी के लिए दिस आइडिया इज़ नॉट वर्किंग। ओह नो यार, 2 और लगेंगे। और ये आखिर के 2, और आई थिंक इधर स्लैब होना चाहिए। तो मैं पे क्राफ्टिंग टेबल बना लेते हैं। यहाँ होगा मेरा क्राफ्टिंग टेबल, यहाँ मेरा फ़िलहाल के लिए स्टोरेज, ये स्टोरेज रहेगा। और मैं सोच रहा हूँ फर्नेस इधर लगाऊँ 4। तो अभी जो कर रहा हूँ पहले वो ख़त्म कर लेता हूँ। और ये मेरा बेड, यप। तो बेड का डिज़ाइन अगर अच्छा लगा हो तो बताइएगा। और यहाँ पे मैं क्या डाल सकता हूँ, मैं सोच रहा हूँ एक थोड़ा रूइन स्टाइल में थोड़ा कॉबलस्टोन वॉल्स यूज़ करके, और थोड़ा डायराइट यूज़ कर सकता हूँ मैं, थोड़ा डायराइट, कॉबलस्टोन, स्लैब्स। तो ये आइडिया थोड़ा अच्छा है, ये पैटर्न। तो मैं थोड़ा सा और सामान ट्रांसपोर्ट कर देता हूँ। तो गाइस आज के लिए इतना ही, फिर अब अगली बार हम लोग थोड़ा और प्रोग्रेस करेंगे। इस बार तो ज़्यादा कुछ हो नहीं पाया, लेकिन अगली बार मैं और अच्छा करने की कोशिश करूँगा और ज़्यादा करने की कोशिश करूँगा। और मेरा ये टेम्पोररी बेस है, जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है। अगर आपको ये पसंद आया हो, ये जगह, ये स्टाइल और ये, तो मेरे को ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, क्योंकि ये शायद कुछ दिन तक हमारा ही ये बेस रहेगा। तो फिर अब अगली बार हम मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।